थोड़ा ये पटा है ना, ये अपना निकल गया है यहाँ से, लाइन से बाहर आ गया है। जो लाइन में रहना चाहिए, देखिए ऐसा रहना चाहिए, ऐसा इसके जैसे सारे पटे सेम, और ये अपना बाहर आ गया है थोड़ा। बाकी इसका सेंटर बोल्ट भी नहीं दिख रहा है, ये सेंटर बोल्ट रहता है, सेंटर बोल्ट भी नहीं दिख रहा है, जैसे कि इसमें सेंटर बोल्ट है ये वाला, तो सेंटर बोल्ट भी टूट गया है। अब धीरे धीरे करके लेके जाता हूँ इसको, तो खाली गाड़ी में फिर काम कराते हैं सर जी कंपनी का है पटा का। जी सर जी।